अच्छा, ये है एक मिनी स्क्रैम्बलर जो कि मैंने बस अभी ही लॉकडाउन में जो है बस बनाया है। हिस्ट्री इस मोटरसाइकिल की ये है, ये 90 सीसी है, स्वैप्ड इंजन, और फ्रेम जो है वो होंडा बेनले का है। बाकी इसकी हाइट वगैरह इंक्रीज़ हुई है काफ़ी, मतलब काफ़ी मॉडिफिकेशन है। पर्पज़ इसका ये है कि यार बस आप जो है ना वो, एक सेकंड में हेलमेट रख दूँ इस पे। ये है कि बस ऑफ रोड एडवेंचर्स वगैरह, या मतलब आपको पता ही है लोकल में तो बस बाइक जो है वो, हमारी रोड्स कैसी हैं, आपको ऑफ रोडिंग के लिए चीज़ चाहिए होती है। अभी हम इसका 360 एक करते हैं, तो मैं आपको इसकी साउंड वगैरह और थोड़ी बहुत ऑफ रोड परफॉर्मेंस की भी वीडियोस जो है ना वो इसमें दिखाऊंगा। अभी कुछ काम रहता है क्योंकि लॉकडाउन है, उसकी वजह से काफ़ी सारे जो शॉप्स वगैरह हैं वो बंद हैं, इस वजह से जो है वो। बाकी ये है लेटेस्ट प्रोजेक्ट MKBH ऑटोज़ का। डू सब्सक्राइब अस, लाइक एंड शेयर। वीडियो स्टॉप कर देना।